मेरा नाम सोनी है। मैं कैलगरी उत्थे रहना कैनेडा तो मैं इन्हां दी मशीनां पहले अपने एक फ्रेंड को देखियां सी तो मैनूं बड़ियां पसंद आईयां ने। इन्हां दी क्वालिटी बहुत हाई एंड क्वालिटी है तो प्राइस जिहड़ी है बहुत ही फ्रेंडली है। सो मैं सैकेंड टाइम इन्हां कोल आया। मैं एक नवी फैक्ट्री हुण बना रहा तो मैं सारियां मशीनां इन्हां कोल लैके जा रहा। सो ये बड़े फ्रेंडली ने, बहुत कोऑपरेटिव ने, बहुत ही अच्छे बंदे हैं। सो मैं तुहानूं रिकमेंड करना कि इन्हां दी मशीनां खरीदो तो तुसीं देखो तुसीं भुल जाओगे यूरोपीयन मशीनां नूं। थैंक यू वेरी मच।